तो आप सभी ने सुना हमारी गाड़ी की नॉर्मल आवाज, और गाड़ी का नॉर्मल आवाज को हम इजीली चेंज कर सकते हैं, वो भी देसी जुगाड़ की हेल्प से। क्योंकि हर किसी को गाड़ी का साउंड सुनना काफी पसंद होता है, क्योंकि गाड़ी का साउंड अट्रैक्टिव जितना रहता है उतना ही अच्छा लगता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम देसी जुगाड़ की मदद से गाड़ी के साउंड को इजीली चेंज कर सकते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप सभी को दिखाते हैं कि गाड़ी के साउंड को कैसे हम चेंज कर सकते हैं। तो मोटरसाइकिल का नॉर्मल साउंड चेंज करने के लिए और साउंड को अट्रैक्टिव बनाने के लिए मुझे सिंपल 2 कैन की ज़रूरत पड़ेगी, और इस कैन में मॉडिफिकेशन करेंगे और मोटरसाइकिल के साइलेंसर के पीछे कनेक्ट करेंगे, और देखते हैं मोटरसाइकिल का साउंड चेंज होता है या नहीं। तो सिंपल इस कैन का ये वाला पार्ट काट के निकाल देंगे, और इस कैन को मोटरसाइकिल के साइलेंसर के पीछे कनेक्ट करेंगे, और इस कैन में ये वाला पार्ट रहने ही देंगे, और देखते हैं दोनों में क्या डिफरेंस आता है साउंड का। तो मैंने इस वाले कैन का इस वाले पार्ट को काट के निकाल लिया है, और इस वाले कैन में ये वाला पार्ट लगा ही छोड़ देंगे, और तब देखते हैं दोनों में क्या साउंड का डिफरेंस आता है। Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 4 cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. तो मैंने कैन के ऊपर इस एल्युमिनियम की वायर को कनेक्ट कर दिया है कुछ इस तरह, और इस वाले छोर को मोटरसाइकिल के साइलेंसर पे कनेक्ट करना है, कुछ इस तरह बांधना है उसके ऊपर। तो चलो मोटरसाइकिल के पास चलते हैं। तो गाड़ी का साउंड चेंज करने के लिए हम सिंपल इस तरह के मैकेनिज्म बनाए हैं। रेड बुल का ये कैन है, इसके ऊपर मैंने इस तार को कनेक्ट कर दिया है ताकि इजीली साइलेंसर के ऊपर इसको कनेक्ट कर सके। तो चलो साइलेंसर के ऊपर इसे कनेक्ट करते हैं और देखते हैं हमारे गाड़ी का साउंड चेंज होता है या नहीं। तो इसको साइलेंसर के ऊपर कुछ इस तरह बांधना है, मैं आप सभी को बांध के दिखाता हूँ। तो इस कैन को इस साइलेंसर के सामने लगाना है जहां से ये एयर रिलीज होता है, इसके सामने कुछ इस तरह मैंने लगा दिया है। तो चलो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। हल्का हल्का गाड़ी का आवाज चेंज हो रहा है। चलो अब इसे प्रेशर देते हैं। तो आप सभी को पता चल रहा होगा कि गाड़ी का नॉर्मल आवाज और जब मैंने इसे कनेक्ट किया तो इसके साउंड भी काफी चेंज आया है। तो मैंने इस कैन को गाड़ी के साइलेंसर के पीछे लगाया था, और इसका साउंड केटीएम के साउंड के जैसा हल्का हल्का मैच कर रहा था। चलो अब इस कैन को यूज करते हैं, क्योंकि इसमें ये वाला पार्ट लगा हुआ है और हल्का ही इसके अंदर छेद है। आप लोग गाड़ी का नॉर्मल आवाज सुन सकते हैं, और जब इसको नजदीक लाते हैं तो देखिएगा आवाज में चेंज आएगा। ये मेरा गाड़ी का नॉर्मल साउंड है, इससे गाड़ी का साउंड थोड़ा मोटा हो जाता है। तो मैंने आप सभी के सामने मैंने अपनी बाइक की साउंड को चेंज किया, वो भी देसी जुगाड़ की हेल्प से। मैंने साइलेंसर के पीछे कैन को कनेक्ट किया, जिसके चलते हमारी गाड़ी की साउंड चेंज हो गया था, वो भी काफी अट्रैक्टिव सुनने में लग रहा था। सेम टू सेम केटीएम बाइक के जैसा साउंड था। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ इनके अगले अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।